सो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। तो आज कुछ हम नया करने वाले हैं, नया प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और इसके रिव्यू भी देखने वाले हैं और उसका डेमो वीडियो भी देखने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखना। और अभी हम दिखाने वाले हैं ये गेमिंग कीबोर्ड है। इसका स्मूथनेस और स्पीड और बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। अब इसका हम अनबॉक्सिंग करने वाले। यहाँ पर इन्होंने ग्रिप दिया है। ये गन नहीं है, पर गन से भी कुछ कम नहीं है। चलो करते हैं जल्दी से अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पर कीबोर्ड है, यहाँ पर माउस है और ये वायर्ड कीबोर्ड माउस है। तो जल्दी से, मुझसे रहा नहीं जा रहा। तड़प भी ऐसी। वाह, बॉक्स को थोड़ी देर में रखते हैं साइड में। इसको भी साइड में रख देते। ये देखिए गाइस, अभी माउस भी देख लेते। वाह, माउस गाइस, आप माउस देख सकते हो, पूरा टर्मिनेटर लुक दिख रहा है। टर्मिनेटर लुक। यहाँ से स्क्रोलर भी जो है बहुत ही मतलब सॉफ्ट है, एकदम सॉफ्ट। क्लिक वेट भी अच्छे है, मतलब हम एक आधी गोली मार दे तो भी अच्छा साउंड सुनाई देगा। साइड में यहाँ पर बटन्स भी दे रखे हैं। यहाँ पर आई थिंक ये देखना पड़ेगा कि क्या है। DPI बटन भी दे रखा है माउस में। ओके, और ये एक्स्ट्रा केबल क्यों है, इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं। तो ये मेटल बॉडी, मेटल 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 बॉडी गाइस, मेटल बॉडी। और माउस में भी मेटल बॉडी है, यहाँ पर तो स्टील है। वाह, मतलब क्या ही। तो अभी हमने ये पूरा कीबोर्ड देख लिया है। तो अब लाइव डेमो देखने वाले हैं। इसकी RGB लाइट्स कैसे होने वाली है, माउस की भी RGB लाइट्स कैसे होने वाली है और इसका पूरा जो लुक है कैसा आता है वो देखते हैं। चलो देखते हैं डेमो वीडियो में। तो यहाँ पर हमने अभी ये माउस कनेक्ट किया हुआ है और ये रहा कीबोर्ड जो कि गेमिंग का लुक दे रहा है। वाह, और ये अगर हम PCB बनाते, पूरा बिल्ड करते तो ये पूरा गेमिंग सेटअप ही हो जाता है। हेडफोन मैंने साइड में रखे हुए, नहीं तो पूरा प्रीमियम लुक आता है जो गेमिंग के लिए बहुत ही। अगर ग्राफिक कार्ड भी आप RGB का बिठाते हो तो पूरा सेटअप आपका गेमिंग का रेडी हो जाएगा। अगर आपको ये पूरा गेमिंग सेटअप बनाना हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर दे दूंगा और एड्रेस भी दे दूंगा, आप वहां से भी बनवा सकते हो। ये पूरा सेटअप देख सकते हो गाइस, बहुत ही मतलब, और लो प्राइस में मिलेगा आपको, बेस्ट बजट में। सो आपको ये वीडियो कैसी लगी और ये पूरा कीबोर्ड, माउस और ये मेरा जो CPU है कैसा लगा गाइस, तो बताओ। तो चलते आज के लिए, बाय बाय, गुड नाइट।